मानिए दोस्तों आप कहीं देर रात तक जंगल में जा रहे हो या फिर ऐसे कोई सुनसान इलाके में और घड़ी में लगभग 11 से 12 बज चुके हैं या फिर 1 बज चुके हैं और उसी समय दोस्तों आपको एक डरावनी सी आवाज सुनाई देती है। तो क्या दोस्तों आप जानते हैं कि वो आवाज किसकी है? आइए जानते हैं। ये आपको एक पक्षी दिखाई दे रहा है दोस्तों, इस पक्षी को ध्यान से देखिए। वो डरावनी आवाज दोस्तों इसी पक्षी की होती है। आइए सुनते हैं।